आगरा में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने छात्रों के उत्साहवर्धन के लिए एक कार्यक्रम में शिरकत की, लेकिन कार्यक्रम के दौरान बीजेपी सांसद चौधरी बाबूलाल की करतूत ने पार्टी को शर्मसार कर दिया है। दरअसल राष्ट्रपति के अभिभाषण के दौरान बीजेपी सांसद चौधरी बाबूलाल अपने आप पर काबू नहीं रख सके और कार्यक्रम के बीच में ही सो गए। बीजेपी सांसद की इस लापरवाही की गवाह ये तस्वीरें हैं। देखिए कैसे छात्रों के लिए दिया जा रहा उत्साहवर्धन भाषण भी बीजेपी नेता को जगा नहीं पाया। वैसे ये कोई पहला मामला नहीं है जब बीजेपी सांसद चौधरी बाबूलाल अपने इस रवैये से सुर्खियों में है। इससे पहले भी बीजेपी सांसद की प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री के मंच से सोने की तस्वीरें सामने आ चुकी हैं। आगरा से इस कार्यक्रम में किसी विशिष्ट अतिथि ने सांसद के इस कृत्य का वीडियो बना लिया, जिसके बाद अब ये वीडियो सुर्खियों में बना हुआ है। न्यूज़ एक्सप्रेस की रिपोर्ट।